Subscribe now and press the bell icon. Never. अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सैफुल्ला, डॉक्टर ऑफ मेडिसिन एंड होम्योपैथिक फिजिशियन। ड्राई कफ, खुश्क खांसी, मौसम की तब्दीली, ख़ासकर जब मौसम समर से विंटर की तरफ आता है, गर्मा से सरमा की तरफ आ रहा हो, यानी सितंबर और अक्टूबर के महीने में, तो ज़ुकाम और खांसी का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाता है। बाज़ औक़ात तो ये एक वबाई सूरत हाल अख्तियार कर लेते हैं। खांसी एक रिफ्लेक्स इन्फेक्शन एक्शन होती है जो हवा की नालियों में से बलगम या म्यूकस को क्लियर करती है। हवा की ये नालियाँ डस्ट, स्मोकिंग या फिर किसी इन्फेक्शन के बायस स्वेलिंग का शिकार हो जाती हैं, तो इनमें म्यूकस बनना शुरू हो जाता है। ड्राई कफ, खुश्क खांसी में म्यूकस या बलगम बहुत थिक यानी गाढ़ा होता है, जिसको खारिज करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है। और खुश्क खांसी में छाती में भी दर्द होता है, बल्कि बाज़ दफ़ा तो गला और सर भी इसके साथ साथ दर्द करने लगते हैं। शॉर्ट टर्म कफ, इसको URTI यानी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बोलते हैं, और इसमें कोल्ड फ्लू और लेरेंजाइटिस की वजह से कफ खांसी होती है। और दूसरा होता है LRTI, जिसको लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बोलते हैं। इसके अंदर ब्रोंकाइटिस और नमूनिया शामिल हैं, उनकी वजह से खांसी आती है। और तीसरी वजह खांसी की एलर्जी होती है, जिसमें एलर्जिक राइनाइटिस या है फीवर है। इसकी वजह से ये ज़्यादातर खांसी के कॉजेज़ होते हैं, वजूहात होती हैं। इसके लिए टॉप ग्रेड होम्योपैथिक मेडिसिन जो होती हैं खुश्क खांसी के लिए, ड्राई कफ के लिए, उनमें सबसे पहली मेडिसिन ब्रायोनिया है। ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है। बड़ों के लिए इसके 5 ड्रॉप और बच्चों के लिए 2 से 3 ड्रॉप दिन में 3-4 मरतबा। इसकी सिम्टम्स जो अलामात होती हैं वो प्यास, कब्ज़, कॉन्स्टिपेशन, छाती में दर्द होता है और सर में दर्द होता है और खुश्क खांसी आती है। और बच्चों की खुश्क खांसी के लिए कैमोमिला, ये 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है, 2 से 3 कतरे। और ऐसी खुश्क ड्राई कफ जो ख़ास तौर पर मोस्टली तौर पर रात को होती है, नाइट को होती है, तो ये बहुत बेहतरीन असरात दिखाती है। और तीसरी मेडिसन है स्पोंजिया, ये भी 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है। बड़ों के लिए इसके 5 ड्रॉप और बच्चों के लिए 2 से 3 ड्रॉप दिन में 3 से 4 मरतबा। और इसकी सिम्टम्स जो अलामात होती हैं वो ये होती हैं कि सांस की तंगी के साथ ड्राई कफ होती है, जैसे ऐसी गले में से आवाज़ें आती हैं जैसे आरा चल रहा होता है, तो स्पोंजिया उसके लिए बेहतरीन असर दिखाती है। और चौथी मेडिसिन ड्रोसेरा है। इसकी जो सिम्टम होती हैं ये भी 30 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है, और इसकी सिम्टम्स ये होती हैं कि खुश्क खांसी जो दौरों की शक्ल में होती है और मोस्टली तौर पर नाइट को होती है, रात को ज़्यादा बढ़ जाती है, और खांसी के एंड पर वोमिटिंग होती है, उल्टी आती है, तो उसके लिए ड्रोसेरा इंतहाई मौसर और मुफीद होती है। इसके अलावा मज़ीद मालूमात के लिए मेरे चैनल हैप्पी लाइफ विद डॉक्टर सैफ का विज़िट करें, कमेंट्स करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।